अस्सलाम वालेकुम। रजब भट्ट अपनी प्राइवेट लाइफ में जो मर्जी करे, पूरा साल जो है नाच गाने करे, बाजियां नचवाए, महरम में आकर जो है मोमिन होने की एक्टिंग करे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क हमें तब पड़ता है जब ये दीन के खिलाफ बोलेगा। इसने रिसेंटली जो है अभी यजीद की आड़ में हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हो की शान में जो है ना नाजेब अल्फाज बोले हैं, जिसमें ये बोलता है यजीद की जद पे, यानी कि आप समझ जाएं ये किसकी तरफ इशारा कर रहा है। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हो की शान में ये जो है नाजेब अल्फाज बोल रहा है। अब मैं सवाल करता हूं दारू से, यार पहले भी इसने जो है सिद्धू मूसे वाले को उस्ताद बनाकर तौहीन रिसालत के कानून के खिलाफ कुछ बातें की थी, इदारे खामोश रहे। लेकिन अब इसने हजरत अमीर मुआविया यानी कि सहाबा के खिलाफ ही शख्स बोलने लग गया। हम तब आवाज उठाते हैं उस शख्स के खिलाफ जब वो इस्लाम के खिलाफ बोलता है। हमें उनकी प्राइवेट लाइफ से कोई मसला नहीं है, ये अपनी जाती जिंदगी में रहकर जो मर्जी करता, लेकिन इसने वीडियो बनाई और वीडियो बनाकर ये नौजवानों में पैगाम ये दे रहा है कि यजीद की जद पे लानत भेजो इलाउजुबिल्लाह। ये हमारे होते काबिल कबूल नहीं होगा। ये मैं सबको बता रहा हूं बात, हमारे होते कोई भी सहाबा के खिलाफ नहीं बोल सकता, और जो सहाबा के खिलाफ बोलेगा ना फिर उसका अंजाम क्या होगा सब